हेलो फ्रेंड, मेरा नाम डॉक्टर परवेज़ आलम अंसारी है और आज जो हमारा टॉपिक है वो है कफ़ मैनेजमेंट। कफ़, खांसी। तो सबसे पहले ये पता हो हमें कि खांसी क्या है। खांसी जो है वो एक सुरक्षात्मक क्रिया है जिसका उद्देश्य श्वसन मार्ग में जमा हुए श्राव अपशिष्ट को बाहर निकालना है। अब बेसिकली कफ जो होता है वो दो टाइप का होता है, दो प्रकार का होता है। एक प्रोडक्टिव कफ और दूसरा नॉन प्रोडक्टिव कफ। प्रोडक्टिव कफ को हम यूज़फुल कफ कहते हैं, लाभदायक खांसी होती है। और नॉन प्रोडक्टिव कफ जो होता है वो ड्राई कफ या यूज़लेस कफ होता है। अब अगर ड्राई कफ या यूज़लेस कफ यानी नॉन प्रोडक्टिव कफ का हम ट्रीटमेंट देखें तो इसमें ट्रीटमेंट में हमको सप्रेशन इंक्लूड करना पड़ता है। सप्रेशन जो होता है वो कफ के सेंटर को सेपरेट कर देता है और ड्राई कफ ख़त्म हो जाती है, यानी सूखी खांसी ख़त्म हो जाती है। लेकिन अगर प्रोडक्टिव कफ है और उसमें हमने सप्रेशन यूज़ किया, पहली चीज़ तो हमें यूज़ नहीं करना है, लेकिन अगर हमने सप्रेशन यूज़ किया तो प्रोडक्टिव कफ में स्पुटम जो होता है वो एक्यूमुलेट हो जाएगा और रिस्पिरेटरी ट्रैक में चला जाएगा, इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो इसमें जो हमें करना है वो क्या करना है, स्पुटम की जो विस्कोसिटी है उसको डिक्रीज़ करना है, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़। और एंटीबायोटिक यूज़ करना है इन्फेक्शन के लिए। अब ये स्पुटम की विस्कोसिटी डिक्रीज़ कैसे होगी, तो इसके लिए सबसे अच्छी चीज़ जो होती है वो होती है एक्सपेक्टोरेंट। एक्सपेक्टोरेंट यूज़ करने से स्पुटम की विस्कोसिटी डिक्रीज़ हो जाती है और स्पुटम का रिमूवल आसान हो जाता है। तो एक्सपेक्टोरेंट जो है वो बहुत ज़रूरी है कफ मैनेजमेंट में। थैंक यू।